छींक आना आई मीन स्नीजिंग तो नेचुरली है, बट कुछ ऐसे लोग भी हैं जो छींक को रोक देते हैं। नतीजन वो बहुत सारे समस्याओं को न्योता दे रहे होते हैं। अगर आप भी हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। छींक के दौरान नाक और मुंह में से जो हवा निकलती है उसकी गति 100 मील प्रति घंटे तक होती है, और अगर आप उसे जबरन रोकते हैं तो नाक की कार्टिलेज में फ्रैक्चर होने, नाक से खून, कान के पर्दे फटने, सुनाई न देने और मैं बोलूं चक्कर आने, और हाँ, आंखों पर दबाव पड़ने से रेटिना डैमेज तक हो सकता है। एंड हाँ, चेहरे में स्वेलिंग जैसी समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती है। नॉलेज पसंद आया तो फैक्टो जे सर को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।